तो दोस्तों ये बंदा यूट्यूब पर एक वीडियो देखता है, जिस वीडियो में बताई जाती है अगर कुछ इस प्रकार के केमिकल को मिक्स कर देता है तो वो केमिकल स्लाइम में बदल जाता है। ये देखकर ये बंदा हैरान हो जाता है और फिर उसके बाद फौरन मार्केट जाता है और फिर उसके बाद सारे केमिकल को कीन के लाता है और फिर उसके बाद अपना सेटअप तैयार करने लग जाता है। दोस्तों को क्या लगता है ये ट्रिक और कर पाएगी या फिर नहीं, आइए देखते हैं। लेकिन उससे पहले गाइस आप भी इस तिरंगे को मारते हो, दिल से रिस्पेक्ट करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो फाइनली दोस्तों जब सारे केमिकल को अच्छी तरीके से मिक्स कर देता है और फिर उसके बाद फ्रिज में रख देता है और फिर उसके बाद जैसे फ्रिज से निकालता है तो सचमुच स्लाइम बन जाता है। ये देखकर ये बंदा हैरान हो जाता है।